વડોદરા શહેરના સુભાનપુરા જલારામ પરિવાર ટ્રસ્ટ દ્વારા દિવાળીના તહેવારની ઉજવણીને ધ્યાનમાં રાખીને જરૂરિયાતમંદોને અનાજની કીટનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું દેશભરમાં દિવાળીનો પર્વ ધૂમધામથી ઉજવાતો હોય ત્યારે વડોદરા શહેરના સુભાનપુરા જલારામ પરિવાર ટ્રસ્ટ દ્વારા છેલ્લા અઠ્યાવીસ વર્ષથી અન્ન ક્ષેત્ર જરૂરિયાતમંદ લોકોની મદદરૂપ થતા હોય ત્યારે દર વર્ષની જેમ આ વર્ષે દિવાળીના તહેવાર નિમિત્તે જલારામ પરિવાર ટ્રસ્ટ વડોદરા દ્વારા વડોદરા શહેર જિલ્લાના ગોરવા સુભાનપુરા દેવનગર સમતા લક્ષ્મીપુરા ગામ સહિત જિલ્લામાં જરૂરિયાતમંદ લોકોની અનાજની કીટનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું અનાજ કીટ વિતરણ કાર્યક્રમમાં ભાજપના કારોબારી સભ્ય અને પૂર્વ કાઉન્સિલર રાજેશ આયરે વોર્ડ નંબર નવના કાઉન્સિલર શ્રીરંગ આયરે જલારામ પરિવાર ટ્રસ્ટના ટ્રસ્ટીઓ કનુ પટેલ ગિરીશ પટેલ અશ્વિન પટેલ સહિત જલારામ પરિવાર ટ્રસ્ટના સભ્યો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા વડોદરા શહેર જિલ્લાના અંદાજે ચારસોથી ચારસો પચાસથી પણ વધુ જરૂરિયાતમંદોને અનાજની કીટનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું આમ જરૂરિયાત અનાજ ને કીટનું વિતરણ કરી દિવાળી પર્વની ઉજવણી કરવામાં આવી હતી અને દિવાળી પર્વની શુભેચ્છા પાઠવવામાં આવી હતી મદદ છું आप देख रही हो ये जलाराम परिवार ट्रस्ट है जो अट्ठाईस साल से कंटिन्यू हम लोग तो दिवाली एक पर्व होता है की हमारे हिंदुस्तान में हमारे भारत वर्ष के अंदर एक सबसे बड़ा त्यौहार होता है कि जिसके अंदर हम लोग अलग अलग कपड़े पहनते हैं अलग अलग मिष्ठान खाते हैं हम बाहर घूमने जाते हैं किसी को खिलाते हम पार्टी करेंगे हम होटल में जाएंगे हम अपने अपने लेकिन ऐसे भी लोग होते हैं कि जिनको एक दिन का खाना भी नसीब में नहीं होता हम शायद किसी को एक दिन अगर एक पैकेट में देंगे लेकिन यहाँ पे एक तरह के अलग अलग रूस है आप देख रहे हो कि गेहूँ है चावल है साथ में आप देखते हो कि उसके साथ में और उसके अलग अलग मसालों के साथ गूल है तो ये सब अलग जो एक पूरी सामग्री की एक पूरी कीट बनाई जाती है जो 10 से 15 किलो की कीट होती है और कोई भी आदमी 10-15 दिन तक ये खाना खा सके इस तरह से ये जलाराम परिवार ट्रस्ट से लोगों को दिया जाता है अट्ठाईस साल के हम लोग उनसे जुड़े हुए इसी तरह आने वाले दिन के अंदर दो दिन के बाद भी हम लोग संडे को भी हमारा अपने कार्यालय से सायनाथ एजुकेशन से वहाँ भी हमने दो एक हज़ार लोगों को इसी तरह से कंटिन्यू किया है वहाँ पे यहाँ पे ब्लाइंड हैंडी इनको जो हर महीने देते रहते है हैं और ये साल के एक बार यहाँ पे और ज़्यादा लोगों को देते हैं तो यहाँ पे सब ब्लाइंड हैंडी सब लोग थे हम लोग परसों के दिन भी हम लोग भी इसी तरह से सैनाध एजुकेशन से दो हज़ार वीडो होंगी जो ज़रूरियातें उनको हम देने वाले तो आज के दिन कनु भाई और उनकी पूरी गिरीश भाई और हमारे जलाराम परिवार को जो लोग डोनेशन दे रहे उन सब लोगों को मैं को खूब खूब बधाई दे रहा हो और उनका धन्यवाद मान रहा हो कि इन्होंने इसी तरह से आप भी आपके घर के करीब कोई भी होगा उसको आप भी करिए सच्चे सही अर्थ में अगर दिवाली है तो हम जब लोगों को हम करवाते हैं एक दीवा ऐसा होना चाहिए जो पूरे अंधारे के अंधार के अंदर पूरा जब होता है तो उसके अंदर एक अगर दीवा जलता है तो सच्चे अर्थ में दिवाली होती है तो आज के दिन अनुभव और उनकी टीम को हृदयपूर्वक हम उनको नतमस्तक वंदन करते हैं और इसी तरह से भगवान जब तक जिएंगे तब ये काम करेंगे हम उनके साथ जुड़े तमाम नगर जनों को आज के दिन दिवाली जलाराम मंदिर जो सुबहपुरा विस्तार के अंदर आया हुआ है उनका जो जलाराम परिवार ट्रस्ट है उनके माध्यम से जो भी जरूरियातमंद है माता है बहन उनको आज के दिन यहाँ से अनाज की किट का वितरण किया गया है निशुल्क और जो भी जरूरतमंद है जो हर साल यहाँ पे 25 सालों से अधिक यहाँ से आके अनाज की किट ले जाते हैं और ये ट्रस्ट है जो हर बार ये जरूरतमंदों को किट का वितरण करता है ट्रस्ट के तमाम आ, जो परिवारजन है मैं उनका खूब खूब खुँँ शुक्रिया अदा करता हूँ और ऐसे कोई भी ट्रस्ट हो तो दिवाली के दिन किसी का घर का दिया जले ऐसे प्रयत्न करने वालों को आ, मैं प्रभु से प्रार्थना करूंगा

બે મહિને જે લોકો રેગ્યુલર લેવાવે છે એમાં ઘઉં ચોખા આપીએ છીએ અને કઠોળ માળીને જે બી હોય અમારી પાસે મસાલા એ બધા જ અમે ચારસો પચાસ પરિવારને અમે દર દોઢ મહિને અનાજ આપીએ છીએ જય જલારામ